तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। हमारे पास एक हॉट एयर ओवन में आया था कुछ प्रॉब्लम, तो उसको हम लोग रिपेयर कर रहे थे और उसके बाद उसको ठीक कर दिया गया। फिर उसको टेस्टिंग पर लगा दिए थे। तो ये आप देख रहे हैं, इसको टेस्टिंग पे चल रहा है मशीन। ये पहले का कंडीशन है, उसके बाद मशीन में साफ़ सफाई होने के बाद मशीन की कंडीशन ये है। आप देख सकते हैं, इसको सामने से इस तरह से है और ये आपका राइट सिरा और ये उसके बाद आपका लेफ़्ट सिरा आएगा। इस तरह से ये हमारा छोटा सा मशीन 200 डिग्री टेम्परेचर पर ये मशीन चलता है, एम्बियंट से 200 डिग्री के लिए। उसमें कई तरह के लोग काम करते हैं, साइंटिस्ट लोग। थैंक यू, धन्यवाद।